हेलो एवरीवन, मैंने कुछ दिन पहले एक फ्लिपकार्ट से साड़ी ऑर्डर किया था जो कि सिंपल ब्लैक कलर का था। आज फाइनली मैंने इसे रिसीव किया और अनबॉक्सिंग करके देखती हूँ कि वो कैसा है, क्योंकि मैंने जो साड़ी किया था वो बिल्कुल सिंपल था और सेम मैंने वैसे ही प्रोडक्ट रिसीव भी किया। आप देख सकते हो क्योंकि वो बिल्कुल प्लेन ब्लैक, लेंथ भी अच्छी थी। अंडर 300 में ये साड़ी मेरे ख्याल से बहुत अच्छा है।